भैया बारिश बहुत पड़ रही है, आंधी तूफान बहुत आ रही है, यहाँ पे बहुत तेज बारिश हो रही है। आज मन को सुकून आ गया, इतनी जल रहे थे हम गर्मी में। आज थोड़ा ठंडी है, नींद आराम से लेंगे दोपहर को। तो चलिए गाइस, बर्फ खाते हैं। बर्फ पड़ रही है, एसी के ऊपर है। देखिए देखो बर्फ कितनी, टक टक बर्फ पड़ रही है। गाइस बारिश बहुत पड़ रही है, ठंड हो गई है बहुत ही। आज अच्छा लग रहा है, बहुत गर्मी पड़ रही है यहाँ पे। तो आज हमारे यहाँ बहुत बारिश हो रही है, देखिए।